अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन जिंगर बर्गर। सबसे पहले हमने लिए चिकन जिंगर पेटी, साथ ही हमने लिए सैलेड और साथ हमने लिए ऑनियन और साथ में लिए हमने बर्गर बन। उसके साथ हमारे पास है केचप और साथ ही हमारे पास है ब्रेड स्प्रेड। तो आज की वीडियो करते हैं शुरू। सबसे पहले चूल्हे पे हम ऑयल रखेंगे, गरम करने के लिए रखेंगे। उसके साथ साथ हम कुछ देर बाद इसमें पेटी डालेंगे। ऑयल को कुछ टाइम के लिए गरम करेंगे। जब ये गरम हो गया तो इसमें हमने डाल दी। इसको 2-3 मिनट जब तक स्लाइस रेडी हो जाए तब तक हम इसको लगाते हैं केचप और ब्रेड स्प्रेड। इसके हमने लगाया मामूली से ब्रेड स्प्रेड और एक साइड पे हमने लगाया केचप। सब कुछ बर्गर में डाल दिया, इसको रखा ऊपर। अब इसको 1 मिनट के लिए हम ओवन में गरम करेंगे ताकि इसका बर्गर जो है बन वो भी गर्म हो जाए। ये हमारा बर्गर हो गया रेडी।